ओए ट्रेन में क्या कर रहा है? ओए ओए सुन, रुक, तेरे को तो मैं बताता हूँ। ओए तेरे को सुन नहीं रहा? इतनी देर से बुला रहा हूँ मैं तेरे को। अरे सर प्लीज मुझे मेरा काम करने तो डिस्टर्ब ना करो। साले मेरे आगे जमा लड़ाता है। तूने तो मेरे को फुद्दू समझ रखा है। रुक, मैं मेरे सीनियर सर को बुलाता हूँ। हेलो सर, एक बार ट्रेन के डब्बे के अंदर आ जाओ। मैटर हो गया? हाँ भाई, क्या मैटर हो गया? अरे सर, ये ट्रेन के अंदर बैठ के पता नहीं क्या लिख रहा है और ऊपर से बदतमीजी और कर रहा है मेरे साथ। हमारे स्टाफ के साथ बदतमीजी करता तू। और इसमें क्या लिख रहा है? अरे सर इसमें तो मैं उस 1 लकी सब्सक्राइबर का नाम लिख रहा हूँ जो नीचे सब्सक्राइब का बटन दबा के ये गिफ्ट जीतेगा। है वही तो गाइस, जल्दी से नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाओ और ये गिफ्ट ले